घर में कोई सब्जी नहीं है और आप लोग को पूड़ी खानी है तो चलो आओ बनाते हैं मसाला पूड़ी। तो पूड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे आटा। इसमें डाला है मैंने नमक, जीरा, चिली फ्लेक्स डाले हैं, कसूरी मेथी डाली है। इसके बाद मैं इसमें दही डालूंगी और डालूंगी वेजिटेबल ऑयल। इसको हम अच्छे से